बच्चों में खुश खांसी का फौरी इलाज। शहद 1 चम्मच, लौंग 1 अदद बच्चों के लिए और 4 बड़ों के लिए। चूल्हा जलाएं, लौंग को हल्का सा जला लें। एक रोलिंग पिन ले लें, लौंग को पीस लें। चम्मच लें, इसमें पहले लौंग का पाउडर डालें, फिर 1 चम्मच शहद ऐड करें, अच्छे से मिक्स करें। आपका होममेड खांसी का सिरप रेडी है। रात को सोने से पहले बच्चों को दें और खांसी से छुटकारा पाएं।